please, please, please. Madam Speaker, when for the second time the Congress party wanted to raise the issue of Rafale, we had all thought that there is something very significant they have to say. But I must say, after hearing the lead speaker on behalf of the Congress party, we are all utterly disappointed. The country is disappointed, because every word he has said is something which is belied in the face of the judgment of the Supreme Court. Normally, as a society which is where judicial review is the last resort, when the Supreme Court speaks on every issue, that is treated as the last word, except for the jurisdiction of the legislature in some cases. Here, on every issue that the Supreme Court has said and spoken very clearly and categorically, the lead speaker of the Congress party says he still has a view which has all been thrown out by the Supreme Court, because each one of those contentions was raised before the court. Madam, there are some people, who have a natural dislike for truth. This is a case where there is a natural dislike for truth. From the first to the last word, every word spoken in the last 6 months on this subject, including in this house, is utterly false. My learned friend who spoke has a legacy. That legacy had manufactured for the late Mr. V.P. Singh's son a foreign bank account in St. Kitts. It was proved to be false. On the last occasion, he manufactured a conversation between himself and the French President Macron. The French government officially denied it. He repeats the same falsehood today. Today, he tried to produce a tape or a document which the rules don't permit. He was too scared to authenticate it, because he knows that his party manufactured it. And he knows fully well that both the Health Minister of Goa and the Chief Minister of Goa have already said that this is complete fabrication, and there must be an inquiry as to how the Congress party manufactured. I will now list out each of the incorrect and the false, inaccurate statements he has made. The manner in which he takes liberties for the truth with truth is absolutely unprecedented. He says, and this is the case being made out, the procedure is wrong. There was no negotiating committee. There was no contract or price negotiating committee. There was no defense acquisition council. There was no cabinet committee on security. One man decided the transaction. He then says, and this is what I have publicly referred to as an arithmetic which a kindergarten child understands. Ek 500 ka tha jo hum la rahe the, jo ye laaye wo 1600 ka hai. It only shows, and it's a tragedy for this country, that the grand old party of Indian politics, the Congress party, which has in the past been headed by great legends, is today headed by a gentleman who doesn't even have a basic understanding of what a combat aircraft is. And the reason
what I want to say next. I'm not yielding, madam. When they've heard falsehood, they must also hear the truth. Nothing will go on record like this. Only minister's statement. आप झूठ सुन सकते हैं, सच्चाई भी तो सुनिए. सच्चाई सुनने में क्यों तकलीफ आ रही है? और इसके पीछे कारण है, ये 500 बनाम 1600 का जो तर्क है, ये बहुत सादगी का तर्क है. और उसका कारण ये है कि इस देश में कुछ लोग और कुछ परिवार ऐसे हैं जिनको पैसे का गणित समझ आता है, देश की सुरक्षा के साथ जुड़े हुए मुद्दे नहीं. Madam, since my friend laid down a precedent to say that no names can be taken, but abbreviations can be used, when he was a young man, was he playing in the lap of one Q? About whom, in the Bofors case, the CEO of Nobel Industries, which manufactured the Bofors gun, had in his diary written, Q must be protected at all cost. And subsequently, the bank account in favor of Q was discovered. They understood commerce and the arithmetic. सुनिए सच्चाई को, यह सच है. मैडम, व्हाट इज द नेशनल हेरल्ड केस अबाउट? हाउ अ पब्लिक प्रॉपर्टी मेंट फॉर अ ट्रस्ट इज कन्वर्टेड इनटू अ प्राइवेट प्रॉपर्टी ऑफ अ फैमिली फॉर विच गांधी परिवार चोर है. फॉर विच द मेंबर्स ऑफ द फैमिली आर टुडे आउट ऑन बेल. Why? Madam, why was the gentleman in custody today of our investigating agencies sending emails in 2008-2009 when the Augusta Westland deal was being negotiated? And referring to Mrs. Gandhi, our Italian lady, son of Italian lady, the son will speak to the mother. Why was it happening? The reason is that they did not understand national security. They only understand paisa, to use his own word. Madam, if there was one case, I may have given that family the benefit of doubt. But if in Bofors the finger points to you, if in National Herald the finger points to you, if in Augusta the finger points to you, then three is a bit too much. Madam, do we remember when it is three times, I am sure Sri Rahul Gandhi in his earlier days was seeing the James Bond films. James Bond had said, if it is once, it's a happenstance, it can happen. If it is twice, it is a coincidence.
and if it is thrice, it's a conspiracy. And the conspirators of various defense deals today have the audacity to raise an allegation against others. Adhyaksh Mahodaya, Adhyaksh Mahodaya, Adhyaksh Mahodaya, ये रफेल का मामला क्या है? रफेल का जहाज किस लिए इस देश को चाहिए था? रफेल किस लिए चाहिए था इस देश को? आपको याद होगा जब कारगिल का युद्ध हुआ, तो कारगिल के युद्ध के दौरान हमारी सेना केवल 155 mm बंदूक का इस्तेमाल करती थी पहाड़ की चोटी पे बैठे हुए दुश्मन को। अगर उस वक्त हमारे पास रफाल जैसा मीडियम मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट होता, तो 100-150-200 किलोमीटर की दूरी से मिसाइल उनको वहां से उड़ा सकते थे। और यही कारण था कि देश की फौज ने 2001 में कहा हमें चाहिए, और 2001 में सरकार ने इसको मंजूरी दी। 2003 में ये कहा कि ये बहुत आवश्यक है। यूपीए सरकार ने भी आते ही एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी दे दी कि देश की रक्षा के लिए ये आवश्यक है। गलत बातें, अपनी सीट पे जाइए, प्लीज गो टू योर सीट। जब यूपीए सरकार ने ये अनुमति दे दी एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी को, तो उसके बाद सन 2007 में इसके लिए टेंडर बुलाए गए। सरकार दो तरीकों से डिफेंस एक्विजिशंस करती है, या टेंडर के मामले से करती है, या इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट के माध्यम से करती है। सरकार सरकार के बीच में समझौता होता है। 2007 में जब यह निर्णय हो गया, तो 6 लोगों ने बिड दी। 2 लोगों की बिड टेक्निकली सूटेबल फाइट की गई, डसॉल्ट की जो रफाल बनाते हैं, और यूरो फाइटर की। ये सब इनके कार्यकाल में हो रहा था। उसके बाद उनकी प्राइस बिड दोनों की खोली गई। प्राइस बिड खोलने के बाद सबसे L1 जो था वो रफाल को पाया गया, और जितनी भी सरकार की कमेटियां थी, एयरफोर्स थी, सब ने ये कह दिया कि हमें ये रफाल की बंदूक चाहिए, ये जहाज चाहिए जिसपे वेपन लगे हुए हैं। और ये रफाल की एयरक्राफ्ट जो हमें चाहिए, ये 2012 में ये इनकी सरकार के जो रक्षा मंत्री थे उनकी मेज पर गया। नाउ देयर इज अ स्पेशलिटी अबाउट द यूपीए इन डिसीजन मेकिंग। द स्पेशलिटी इज इफ द एयरक्राफ्ट बींग सिलेक्टेड इज नॉट द वन हुज कॉमर्स यू हैव डेल्ट विद और अंडरस्टूड, देन डिले द ट्रांजैक्शन, मेक इट इम्पॉसिबल। देयर वर टू कंपेटिटर्स, आई बीन लिसनिंग टू अ वर्जन ऑफ वन टू डिफरेंट बाउट्स फॉर द लास्ट 6 मंथ्स। व्हेन इट वेंट टू द टेबल ऑफ द रक्षा मंत्री, he was a simple man, he realized he was being pressurized by the air force that we need Rafale, he was pressurized by his colleagues, perhaps otherwise. The raksha mantri was a simple man, everybody knew. So what he did was, when the recommendation during UPA went to him, he notes on the file L1 is approved, Rafale is approved, but the process by which it has been found to be L1 should be re-looked into. मैं मंजूरी देता हूं रफाल को, लेकिन जिस प्रक्रिया से यह तय हुआ है उस पर पुनः विचार कर लिया जाए। वो एक सीरियल आता था बीबीसी में, यस मिनिस्टर, यस मिनिस्टर में कहते हैं सबसे नाकाबिल मंत्री वो होता है, सबसे नाकाबिल प्रशासक वो होता है जो कभी फैसला नहीं कर पाता।
वो सरकार ऐसी थी, उसके संबंध में, प्रधानमंत्री के संबंध में इकोनॉमिस्ट मैगजीन ने लिखा था, अ प्राइम मिनिस्टर इन ऑफिस बट नॉट इन पावर। और वो रक्षा मंत्री ऐसे थे जिनकी हर नोटिंग होती थी ऑन द वन हैंड एंड ऑन द अदर हैंड। एक हाथ सेना की आवश्यकता थी, दूसरा हाथ पार्टी की आवश्यकता थी। और इसलिए राफाल को मंजूरी, बट प्रक्रिया पे पुनः विचार हो। और ये करते वक्त मेरा ये आरोप है कि यूपीए सरकार ने इस देश की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ की। अध्यक्ष महोदया, जब ये सरकार बनी तो कुछ समय के लिए मुझे रक्षा विभाग मिला था। मैं जब पहली बार एयरफोर्स के अधिकारियों से मिला तो एयरफोर्स के अधिकारियों ने जो पहली प्रेजेंटेशन मुझे दी, कि हमारे दुश्मनों के पास 400 ऐसे कॉम्बैट जहाज हैं, हमारी स्क्वाडन स्ट्रेंथ कम हो रही है और ये आवश्यक है कि हमें तुरंत ये चाहिए। और यूपीए ने तो 2012 में उस कॉम्बैट स्ट्रेंथ को बढ़ा दिया। अध्यक्ष जी, आपके कहने के बाद भी मुझे लगता है कि शायद यूरो फाइटर की याद में ये हवाई जहाज चलाए जा रहे हैं। अध्यक्ष जी, जब नई सरकार बनी तो मैं बतला रहा था कि सबसे पहले ये आग्रह हमें किया गया, और आग्रह ये था कि दुश्मन देशों के पास 400 की संख्या में कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, उसके बगैर हम क्या करेंगे। इस जहाज के ऊपर जो वेपन लगता है, उसकी कॉम्बैट एबिलिटी, उसकी फायर करने की एबिलिटी एक बहुत डिस्टेंस से होती है। और ये आवश्यकता थी इस देश को। माननीय अध्यक्ष जी, मैं बतला रहा था कि इस देश की एयरफोर्स को ये कॉम्बैट हवाई जहाज की जरूरत क्या थी। हवाई जहाज अपने आप में पर्याप्त नहीं होता, हवाई जहाज केवल एक वाहन है उड़ने का, लेकिन उसपे जो एवियोनिक्स होते हैं, जो उसपे वेपनरी होती है, उससे दुश्मन के मुकाबले में लड़ाई लड़ी जाती है। और इसलिए असली कीमत जो होती है और उसकी असली क्षमता जो होती है, वो जो उसके ऊपर वेपन्स लगे होते हैं उसके आधार पे होती है। मैं अध्यक्ष जी, धन्यवाद। धन्यवाद माननीय सभापति जी, आपने मुझे अपनी सीट बदलने की अनुमति दी। और इसलिए क्योंकि एयरफोर्स का आग्रह था कि हमारे पड़ोस में जो देश हैं जिनसे हमारे सैनिक संबंध अच्छे नहीं हैं, उनके पास लगभग 400 के करीब कॉम्बैट जहाज हैं, और इसलिए तुरंत हमारी एयरफोर्स को कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की जरूरत चाहिए। 2001 में यह प्रक्रिया शुरू हुई थी, और जो लोग नीति निर्माण में हैं, सरकार और शासन चलाने में हैं, सरकारों में हैं, कि उनका दायित्व है कि देश की फौज की भी हम लोग चिंता करें। 2001 से फौज मांग कर रही थी, और 2012 में मंत्री जी लिखते हैं कि मैं रफाल को मंजूरी देता हूं, लेकिन जिस प्रक्रिया से ये तय किया है उसके ऊपर पुनः विचार किया जाए। ये 2012, 2014 तक कुछ नहीं हुआ, और सरकार बदलने के बाद एक बार फिर इस देश की वायुसेना ने इस आग्रह को देश के सामने रखा। ये आग्रह था कि तुरंत इसको लाया जाए। इन सब बैठकों के बाद जब 2015 में प्रधानमंत्री जी गए
और मैं जो राहुल जी ने विषय उठाए हैं अब उसके उत्तर पे आता हूं, और मैं चाहूंगा कि मेरे कांग्रेस के मित्र भी, ये देश की सुरक्षा का मामला है इसलिए गंभीरता के साथ इन विषयों को समझ लें। प्रधानमंत्री जी का जो प्रेसिडेंट हॉलैंड के साथ बैठक हुई और उसमें जो प्रेस स्टेटमेंट जारी हुआ, उस प्रेस स्टेटमेंट में था कि हम लोग राफेल इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट के तहत खरीदेंगे ऑन टर्म्स एंड कंडीशन विच आर बेटर देन व्हाट वाज ऑफर्ड अर्लियर। जो यूपीए के जमाने में टर्म और कंडीशन थी उससे बेहतर टर्म और कंडीशन पे करेंगे। ये कहा गया कि प्रोसेस क्या था, ये प्रोसेस था कि इसके बाद कॉन्ट्रैक्ट नेगोशिएशन कमेटी, प्राइस नेगोशिएशन कमेटी और जो डिफेंस के लोग हैं, इसमें अधिकतर एयरफोर्स के अधिकारी होते हैं, कि किस तरह के एवियोनिक्स और किस तरह की वेपनरी चाहिए वो तय करने के लिए उनकी 74 मीटिंग्स हुई हैं। ये 74 मीटिंग्स का रिकॉर्ड और उसकी डिटेल सरकार ने ये जो नोट दिया सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में रिकॉर्डेड है कि 74 मीटिंगें हुई है। इन 74 मीटिंग्स के बाद जब समझौता फाइनलाइज हो गया तो वो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल में जाता है, रक्षा मंत्री के पास जाता है और मंजूरी देने से पहले कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी पे आता है। सारी प्रक्रिया पारित होने के बाद सरकार 2016 में डसॉल्ट के साथ अपना समझौता तय करती है। इस प्रोसेस पे सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है, किसी माननीय सदस्य के पास ये अधिकार नहीं है कि यहां खड़ा होकर कहे कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला गलत है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला मेरे हाथ में है। प्रोसेस पे सुप्रीम कोर्ट कहता है हमने प्रोसेस एग्जामिन कर लिया है, हम सेटिस्फाइड हैं कि सारा प्रोसेस पूरी तरह से उसका पालन हुआ। दूसरा विषय और मैं एक बार समझा दूं कि कृपया करके अपने दल की और उस दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष में जिस पद पे हैं उसकी प्रतिष्ठा और गरिमा को मद्देनजर रखिए। ये 500 और 1600 की तुलना क्या है, ये दाम नहीं थे। दाम कैसे दिए जाते हैं, एक दाम होता है बेयर एयरक्राफ्ट का। एयरक्राफ्ट जो मैंने कहा केवल फ्लाइंग इंस्ट्रूमेंट होता है, वो वेपन नहीं होता। दूसरा दाम होता है वेपनाइज्ड एयरक्राफ्ट का जिसपे पूरे वेपन फिट होते हैं। 2007 में एक ऑफर आई, वो 2007 की ऑफर में दोनों तरह के दाम थे और रक्षा मंत्री ने ठीक कहा कि बेसिक एयरक्राफ्ट का दाम हमने बता दिया है लेकिन वेपनाइज का हम दाम बताएंगे तो दुश्मन को भी पता चल जाता है कि आपके पास किस तरह के वेपन हैं और हम अपने कॉन्ट्रैक्ट का भी उल्लंघन करेंगे। और इसलिए उस कॉन्ट्रैक्ट में केवल एक विषय याद रखा जाए कि प्राइस फर्म नहीं होता, 2007 का भी फर्म नहीं था, उसमें एस्केलेशन क्लॉज था, हर साल इतना दाम बढ़ेगा, वो एस्केलेशन क्लॉज था। उसके बाद जब दोबारा बातचीत हुई तो दोबारा बातचीत के बाद दोबारा से बेसिक एयरक्राफ्ट की कीमत और उसके साथ साथ वेपनरी की कीमत और वेपनाइज्ड एयरक्राफ्ट की कीमत, ये दोनों की दोनों पे सरकार ने तय किया और इस पे समझौता हुआ। मैं बिना इस बात के इसको यकीनन कह सकता हूं, बिना किसी खंडन के डर से, कि बेसिक एयरक्राफ्ट का दाम 2016 की तारीख में यूपीए के दाम से 9% सस्ता था, वेपनाइज्ड एयरक्राफ्ट का दाम यूपीए के दाम से 20% सस्ता था। और कम से कम उस समझौते को एंटनी साहब से आप समझ लेते, यूपीए का जो समझौता था कि जब आप कॉन्ट्रैक्ट पे हस्ताक्षर करोगे तो 11 साल लगेंगे सप्लाई करने में। अगर ये 11 साल की जानकारी होती, 11 साल की जानकारी होती तो आज ये तर्क ना दिया जाता कि 2016 में हुआ, 18 तक क्यों नहीं आए 2 साल में। अरे तुमने तो 11 साल का समय दे रहे थे। और ये जो मैं कह रहा हूं 9% और 20%, ये केवल पहले जहाज की के बीच का अंतर है। जब दूसरा, चौथा, आठवां और 18वां आएगा तो जो एस्केलेशन क्लॉज आज तय हुआ है
वो इनके एस्केलेशन क्लॉज से सस्ता है। तो हर सक्सेसिव जहाज के लिए ये 9 और 20 का जो दाम है ये अपने आप में बढ़ता जाएगा। दाम के ऊपर सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है, अगर ये चाहें तो मैं इनको पढ़ के भी बता सकता हूं। सुप्रीम कोर्ट कहता है हमने पहले तय किया कि हम दाम को नहीं देखेंगे, बाद में हम अपनी अंतरात्मा को संतुष्ट करने के लिए, टू सेटिस्फाई द कॉन्शियस ऑफ द कोर्ट, हमने दाम मांगा। सरकार ने दाम सील्ड कवर में हमें दिया, हमने सील कवर खोल के पढ़ा और पढ़ने के बाद अपनी कॉन्शियस को सेटिस्फाई करने के बाद हमें लगा कि इस केस में हस्तक्षेप करने की हमें कोई आवश्यकता नहीं। सुप्रीम कोर्ट की कॉन्शियस सेटिस्फाई हो गई, लेकिन कांग्रेस पार्टी की चुनावी जरूरत उससे सेटिस्फाई नहीं हुई। अब तीसरे विषय पे आ जाएं। शशि, आई वुड एक्सपेक्ट मच बेटर फॉर यू, नो हैविंग नोन यू फॉर 45 ईयर्स। प्लीज एटलीस्ट यू ऑलवेज रीड एंड राइट एंड देयरफॉर दोज हू कांट, एंड देयरफॉर प्लीज रीड द जजमेंट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। द जजमेंट सेज वी आस्क्ड फॉर द प्राइस इन ऑर्डर टू सेटिस्फाई द कॉन्शियस ऑफ द कोर्ट। द गवर्नमेंट प्लेस्ड द प्राइस बिफोर अस, वी ओपन द एनवेलोप, वी रेड द प्राइस एंड आफ्टर गोइंग थ्रू इट वी डोंट थिंक इट इज अ केस वेयर वी वुड लाइक अ जुडिशियल रिव्यू ऑफ द प्राइसिंग एट ऑल। That is what the Supreme Court says. Madam, let me now come. अब मैं आके तीसरी बात, तीसरे विषय पे भी इनको बतला दूं। तीसरा विषय क्या है? तीसरा विषय क्या है कि क्या आपने किसी एक औद्योगिक घराने को लाभ दिया है? यह ऑफसेट क्या होता है? यह मुझे खेद है कि कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष को ऑफसेट की जानकारी नहीं है यह क्या होता है। और इस पे आंकड़ा देखिए, इस सदन में माननीय अध्यक्ष जी आप रोज देखते हो एक आंकड़ा लिखा होता है 1,30,000 करोड़। ये 1,30,000 करोड़ की मैन्युफैक्चरिंग क्या हुई? मेरा ये माय असेसमेंट इज द कांग्रेस पार्टी स्ट्रेटजी हुज हैंड्स आर सोक्ड इन बोफोर्स, इन ऑगस्टा, इन नेशनल हेरल्ड, इफ दे कांट फाइंड एन एलिगेशन ऑफ करप्शन अगेंस्ट द एनडीए, लेट अस मैन्युफैक्चर वन एंड लेट अस इन्वेंट वन, दैट इज देयर स्ट्रेटजी। ये 1,30,000, ये 30,000 ये कहां से आया? ऑफसेट का अर्थ है, और ये यूपीए की पॉलिसी थी 2005 की, और ये नीति ये थी कि अगर हम डिफेंस इक्विपमेंट किसी से विदेशी से खरीदते हैं तो 30% से लेकर 50% तक उसे कहेंगे कि आप कोई सामान हिंदुस्तान में खरीदिए, वो सामान इस जहाज के लिए नहीं होगा, आपके किसी और काम का होगा, उन ऑफसेट सप्लायर से खरीदिए। आप उन ऑफसेट सप्लायर्स की वो लिस्ट बनाता है, और जब जब हम खरीदेंगे, पहला जहाज अगर 2019 में आता है तो उस जहाज की कीमत के अनुकूल 30% से लेकर 50% तक का उनको खरीदना पड़ेगा। पहली ट्रांजैक्शंस में 30% होता था, रफाल में 50% है। ये अलग अलग ऑफसेट सप्लायर से खरीदता है। कौन खरीदेगा? डसॉल्ट। वो कौन सप्लायर है, कौन तय करेगा? डसॉल्ट, उनकी चॉइस है। अब कितने होंगे ऑफसेट? 58,000 करोड़ का पूरा डील है। ऑफसेट हुए 29,000 के अगले 10 साल तक टोटल। उसमें 100-120 ऑफसेट सप्लायर होंगे। जिस कंपनी का नाम लिया गया, डसॉल्ट ने कहा हम उनसे 3 या 4% खरीदेंगे। 3 या 4% बनता है 800 करोड़। उस 800 करोड़ को कह दो वो ऑफसेट सप्लायर है। राहुल जी मानते हैं कि वो रफाल का मैन्युफैक्चरर है।
इनका ज्ञान तो एबीसी से शुरू करना पड़ेगा, वो ऑफसेट सप्लायर है। और कितने का टोटल ऑफसेट? 29,000 के, किसी से 200 करोड़ के, किसी से 500 करोड़ के, किसी से 800 करोड़ के। और यहां क्या लिखा है? 1,30,000 करोड़। 30,000 करोड़ ट्रांजैक्शन 58,000 करोड़ का है, ऑफसेट होगा 1,30,000 करोड़ के। मतलब इतनी ना समझी एक ऐसे दल में जिसने 60 साल तक देश पे हुकूमत की हो, इसकी कम से कम हमें अपेक्षा नहीं थी। अब यह विषय उठाया गया, इनका अंतिम विषय था, क्या आपने HAL से क्यों नहीं बनवाए? मैं एक सवाल इनसे पूछता हूं, ये तो HAL वाला कॉन्ट्रैक्ट कि 18 वहां से आएंगे और 108 HAL बनाएगी, UPA ने वो कॉन्ट्रैक्ट रद्द क्यों कर दिया और वो आगे क्यों नहीं बढ़ाया? हमारी सरकार बाकी का क्या करना है उसके आगे आगे प्रोसीडिंग्स कर रही है, उसके टेंडर आ रहे हैं, कौन किसको जाएंगे वो तय होगा, जो लोकल मैन्युफैक्चरिंग के हो गए। क्या कारण था कि UPA के हाथ संडे हो गए थे कि हम इसको एग्जीक्यूट करें? और इनके जो मंत्री थे वो लिख रहे थे कि इसको उस पर लिख रहे थे कि ये पुनर्विचार किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी जजमेंट में लिखा है पेज 15 पे, और वाक्य कहता है कि HAL की और सरकार की, HAL की और डसॉल्ट की बातचीत पूरी नहीं हो पाई, उसमें बहुत कॉम्प्लिकेशंस थे। क्या कॉम्प्लिकेशन था? मैं राष्ट्रहित में केवल एक का जिक्र करूंगा, हमारा पब्लिक सेक्टर इसको बनाए हम सबके लिए गर्व की बात है, लेकिन हमारी सेना को शीघ्र कॉम्पैटिबिलिटी बने वो भी राष्ट्र का हित है, दैट इज ऑल्सो पब्लिक इंटरेस्ट। सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है पेज 15 पे, क्या कॉम्प्लिकेशन थी? और ये UPA के दौरान की कॉम्प्लिकेशन थी, NDA की नहीं। दीज हैव बीन सेट आउट एज अंडर मैन आवर्स दैट वुड बी रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस द एयरक्राफ्ट इन इंडिया। HAL रिक्वायर्ड 2.7 टाइम्स हायर मैन आवर्स कंपेयर टू द फ्रेंच साइड फॉर मैन्युफैक्चर ऑफ एयरक्राफ्ट इन इंडिया। HAL ने UPA को कहा कि 2.7 टाइम्स ज्यादा मैन आवर समय लगेगा, और तब तक पाकिस्तान और चीन कॉम्बैट एबिलिटी बढ़ा ले और हमारी फौज, हमारी एयरफोर्स प्रतीक्षा करती रहे, और जब समय 2.7 टाइम्स बढ़ता है तो दाम भी बढ़ता है। और इसलिए सारी सेना ये कह रही थी, एयरफोर्स ये कह रही थी कि मुझे ये तुरंत चाहिए, और तुरंत इसलिए चाहिए कि मुझे अपनी स्क्वाड्रन एबिलिटी बढ़ानी है। ये सार्वजनिक रूप से आया हुआ है कि इस कारण से जो UPA के 10 साल थे वो कारण एक अपने आप में बने कि हमारे एयरफोर्स की स्क्वाड्रन एबिलिटी धीरे धीरे कम होती गई है, और जब उस स्क्वाड्रन एबिलिटी को बढ़ाने का प्रयास करते हैं तो उसमें इस प्रकार की देश हित के खिलाफ रुकावटें पैदा की जाती हैं। अध्यक्ष जी, मैं अंतिम विषय पे आता हूं कि JPC क्यों नहीं हो सकती? जब इसमें विषय क्या है? प्रोसेस, प्राइसिंग, ऑफसेट, HAL, सब पे सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया, तो इस फैसले के विरुद्ध जाना, कौन सी पार्लियामेंट्री कमेटी इस फैसले के विरुद्ध अपनी रिपोर्ट दे सकती है? ये पॉलिसी इशू नहीं है। जो PIL फाइल की वो इन्वेस्टिगेशन के लिए की थी, ये पॉलिसी का विषय नहीं है कि हमें कौन सा जहाज खरीदना है, कॉम्बैट एबिलिटी बढ़ानी है या नहीं बढ़ानी। दिस इज नॉट अ पॉलिसी मैटर, दिस इज नॉट एन एडमिनिस्ट्रेटिव और अ गवर्नेंस मैटर, इट्स एन इन्वेस्टिगेशन वेदर इट्स अ क्लीन डील और नॉट अ क्लीन डील। द सुप्रीम कोर्ट हैज सेड वी हैव सेटिस्फाइड आवर कॉन्शियस आफ्टर सीइंग द प्राइसेस, वी हैव फाउंड द प्रोसेस वॉज परफेक्ट, दे हैव रिकॉर्डेड व्हाई द HAL डायलॉग वॉज अबैंडन, दे हैव रिकॉर्डेड दैट ऑफसेट सप्लायर्स आर डिसाइडेड बाई डसॉल्ट। ये सब फैसला करने के बाद जब ये सारे निर्णय हो गए तो उसमें JPC के लिए क्या बना था? मैं केवल आपको एक दुनिया के लोकतंत्रों का एक प्रेसिडेंट बता दूं, JPC सांसद होते हैं, पॉलिसी मैटर में तो हम एक मत के हो सकते हैं, इन्वेस्टिगेटिव मामलों में हम पार्टी लाइन पे बट जाते हैं, जो पार्टिसन बॉडी है वो इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकती,
इसका एक उदाहरण याद करिए। मैं फिर एक बार बोफोर्स पे आता हूं। इस संसद ने बोफोर्स के लिए, बोफोर्स की जांच के लिए, कांग्रेस पार्टी पावर में थी, एक शंकरानंद जी की चेयरमैनशिप में जेपीसी बनाई थी। अब तो साबित हो गया कि बोफोर्स में कमीशन मिले, खाते पता चल गए, वो सारे सरकार के रिकॉर्ड पे हैं, सीबीआई के रिकॉर्ड पे हैं, करप्शन हुआ। पर जेपीसी ने क्या कहा था, शंकरानंद जी की जेपीसी ने, दीज आर नॉट किकबैक्स, दीज आर वाइंडिंग अप चार्जेस। द जेपीसी व्हाइट वॉश द होल एलिगेशन ऑफ करप्शन, दैट जेपीसी वॉज अ फ्रॉड ऑन द पार्लियामेंट्री प्रोसेस, एंड दिस जेपीसी इज बींग सॉट बाय दोज हू रिप्रेजेंट द लेगेसी ऑफ बोफोर्स टू इंडल्ज इन अनदर फ्रॉड, द रीजन बींग बिकॉज अवर हैंड्स आर सोक्ड इन करप्शन, यू आर अ क्लीन गवर्नमेंट, लेट मी इन्वेंट एन एलिगेशन ऑफ करप्शन अगेंस्ट यू, दिस हैज बीन द इंटायर बर्डन ऑफ देयर सॉन्ग, एंड देयरफॉर देयर कैन बी नो जेपीसी एट ऑल इन दिस ट्रांजेक्शन। थैंक यू मैडम।